तो हेलो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगी कि हम स्लाइम कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए एक बॉल, जिसमें मैंने ना इसमें थोड़ा सा वो डाल दिए, तो हमें थोड़ा सा और डालना था। मैंने कहा चलो आज स्लाइम बनाते हैं, तो हम शुरू करेंगे। हमें डालना है थोड़ा सा और सोप। ठीक है, ये हमने डाल दिया। एंड उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। ठीक है, हमने नमक भी डाल दिया। ये मैंने नमक लिखा था। एंड उसके बाद हमें थोड़ा सा डालनी है ब्लैक चिली पाउडर। ठीक है, हम थोड़ा सा चिली पाउडर डालना है। ठीक है, फिर उसके बाद हम क्या कहते हैं उसको, उसके बाद हम थोड़ा सा कांचा लेके मिक्स मिक्स करेंगे। हमारी ब्लू कलर की स्लाइम बनेगी। मिक्स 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 मिक्स। तो गाइस, ये हमारी स्लाइम बन चुकी है। ये देखें, ये थोड़ी सी ऐसे गीले गीले बनी क्योंकि मैंने इसके अंदर सॉप डाला था। और ये कितनी स्ट्रेचेबल है गाइस। स्लाइम। तो आप हमारी ऐसी ऐसी वीडियोस के लिए स्टे ट्यून, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। अल्लाह हाफिज़। एंड गाइस, ये हमारी स्लाइम बनी कितना सा स्ट्रेच, कितनी अच्छी बनी है। पहली दफ़ा मैंने अपनी स्लाइम बनाई जो कि अच्छी बनी है। एंड ये हमारी स्लाइम बन चुकी है। और मैंने आपको पहले कहा था ये ब्लू कलर की बनेगी। सो हमारे ब्लाइंड से तो स्टे ट्यून, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना। बाय।